हमें यही लगता होगा कि कोई हमें याद करे तो हमें हिचकी आती है, पर चलिए जानते हैं साइंस इसके बारे में क्या कहता है। हिचकी आने का मेन कारण है हमारे स्टमक और लंग्स के बीच का एक मस्कुलर ऑर्गन डायफ्राम। डायफ्राम हमारे लंग्स को प्रोटेक्ट करता है और ब्रीथिंग में भी हेल्प करता है। और जब हम जल्दी खाना खाते हैं तो यही डायफ्राम ठीक से काम नहीं करता और अचानक से ऊपर नीचे होने लगता है। और इसी कारण जब हवा अंदर जाती है तो साउंड बॉक्स के साथ हिकअप्स यानी हिचकी जैसा साउंड प्रोड्यूस करता है। आपको बता दें कि चार्ल्स ओसबर्न नाम का एक व्यक्ति को 1922 में हिकअप्स आई और वो 1990 तक चली। 68 ईयर की लॉन्गेस्ट हिचकी का वर्ल्ड रिकॉर्ड उसी के पास है। तो आप समझ ही गए होंगे कि हिचकी किसी को याद करने से नहीं आती। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक कीप लूजिंग कंट्रोल विद थॉट कंट्रोल।